क्या आप जानते हैं बिहार के इन मशहूर लोकगीतों को? बिहार की माटी की खुशबू, यहाँ के खेतों की हरियाली, त्योहारों का उल्लास और जीवन के सुख दुख को अगर किसी ने सबसे खूबसूरती से समेटा है तो वे है यहाँ के लोकगीत। प्राचीन काल से ही बिहार की सांस्कृतिक विरासत में लोकगीत रीढ़ की हड्डी रहे हैं। यहाँ का शायद ही कोई ऐसा कोना या अवसर हो जो संगीत से अछूता हो। बच्चे के जन्म की किलकारी से लेकर विदाई के आंसुओं तक और खेतों में बुवाई से लेकर सावन की फुहारों तक, हर पल के लिए बिहार के पास एक विशेष राग है। आइए बिहार के उन प्रसिद्ध लोक गीतों की दुनिया में चलते हैं जो आज भी हर पीढ़ी के दिलों में धड़कते हैं। सोहर जीवन के आगमन का उत्सव गीत है। बिहार के घरों में जब भी किसी किलकारी की गूंज सुनाई देती है तो सबसे पहले सोहर गाया जाता है। यह पुत्र या संतान के जन्म के अवसर पर गाया जाने वाला बेहद लोकप्रिय संस्कार गीत है। इन गीत में विशेष रूप से भगवान राम और कृष्ण के जन्म के प्रसंगों को जोड़कर माता और शिशु के स्वास्थ्य, समृद्धि और दीर्घायु की कामना की जाती है। महिलाओं द्वारा ढोलक और मजीरे की थाप पर लगाए जाने वाले सोहर घर के माहौल को आनंद से भर देते हैं। विवाह गीत को भावनाओं का सैलाब कहा गया है। बिहार के लोक गीतों का एक बहुत बड़ा हिस्सा शादी विवाह से जुड़ा है। तिलक, मटकोर, हल्दी, परशन से लेकर कोहबर और विदाई तक हर रस्म का अपना अलग गीत है। मिथिलांचल और भोजपुरी क्षेत्रों में विवाह गीतों में भगवान राम, सीता और शिव पार्वती के विवाह का जीवंत वर्णन मिलता है, जिसमें से एक है समदाउन। यह मिथिला का एक बेहद भावुक विदाई गीत है। जब बेटी विदा होती है तो समदाउन गाकर पूरा माहौल गमगीन हो जाता है। मान्यता है कि इसे सुनकर पत्थर भी पिघल जाता है। ऋतु गीत यानी मौसम का संगीत। बिहार में मौसम के बदलने का स्वागत भी गीतों के जरिए किया जाता है। यहाँ ऋतुओं के आधार पर कई प्रकार के लोक गीत गाए जाते हैं, जैसे फगुआ यानी होली गीत। फागुन के महीने में गाए जाने वाले इस गीत में मस्ती, उमंग और रंगों की बौछार होती है। डफ और झाल की आवाज पर पुरुष मंडली जमकर फगुआ गाती है। साथ ही चैता और घाटो, चैत्र के महीने में जब फसलें कटती है तब चैता गाया जाता है। इसके बोल में प्रेम, विरह और श्रृंगार रस की प्रधानता होती है, जिसके अंत में हो रामा का टेर लगाया जाता है। कजरी सावन के महीने में जब आसमान बादलों से घिर जाता है और रिमझिम बारिश होती है तब महिलाएं झूला झूलते हुए कजरी गाती है। यह विरह और मिलन का अनूठा संगीत है। श्रम गीत, रोपनी और सोहनी। काम की थकान मिटाते हुए सुर। यहाँ के किसान और मजदूर खेतों में काम करते समय अपनी थकान मिटाने के लिए विशेष गीत गाते हैं, जिन्हें श्रम गीत कहा जाता है। धान की रोपाई के समय गाए जाने वाले रोपनी गीत और खेतों की सफाई के समय गाए जाने वाले सोहनी गीत सामूहिक एकता और कड़े परिश्रम को एक संगीतमय उत्सव में बदल देते हैं। वीर रस के गीत, आल्हा और लोरी गायन। बिहार के पुरुषों के बीच वीरता की कहानियों को गीतों के माध्यम से सुनने और सुनाने की बहुत पुरानी परंपरा है। आल्हा उदल के युद्धों का वर्णन करने वाला आल्हा और अहीर समुदाय के नायक लोरी वीरता पर आधारित लोरी गायन वीर रस से सराबोर होते हैं। इन्हें सुनकर श्रोताओं में एक नया जोश भर जाता है। भगवती गीत और नचारी। भक्ति का चरम धार्मिक दृष्टिकोण से बिहार हमेशा से समृद्ध रहा है। मिथिलांचल में महाकवि विद्यापति द्वारा रचित नचारी भगवान शिव की स्तुति और भगवती गीत माँ दुर्गा की आराधना हर सुबह शाम घरों में गूंजती है। इन गीतों की मिठास और सादगी सीधे ईश्वर से तार जोड़ती है। लोकगीत किसी एक कवि की रचना नहीं बल्कि पूरे समाज की सामूहिक अभिव्यक्ति है, जो पीढ़ी दर पीढ़ी मौखिक रूप से जिंदा रहती है। आज के डिजिटल और रैप पॉप के दौर में भी बिहार के इन लोक गीतों की प्रासंगिकता कम नहीं हुई है। शारदा सिन्हा, पद्मश्री विंध्यवासिनी देवी और चंदन तिवारी जैसे दिग्गज कलाकारों ने इन गीतों को वैश्विक मंच पर पहचान दिलाई है।
छठ पूजा के अवसर पर गाए जाने वाले कांच ही बास के बहंगिया जैसे गीत आज देश विदेश के हर कोने में गूंजते हैं और हर प्रवासी बिहारी को अपनी माटी की याद दिलाते हैं। बिहार के लोकगीत सिर्फ मनोरंजन का साधन नहीं है, ये यहाँ के समाज का इतिहास, संस्कृति, लोक लाज और जीवन दर्शन है। इन्हें सहेजना और आगे बढ़ाना हमारी समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को जिंदा रखने के समान है।